एक शांत गांव में एक अजीब कुत्ता रहता था जिसका नाम भोला था। वो साधारण कुत्ता नहीं था। उसकी आंखों में इंसानों जैसी बुद्धि चमकती थी और उसके हाव भाव किसी इंसान की तरह लगते थे। एक शाम गांव में अचानक आग लग गई। लोग घबरा गए और इधर-उधर भागने लगे, लेकिन भोला तुरंत आगे आया। वो जोर-जोर से भौंकने लगा और बच्चों व औरतों को सुरक्षित जगह की ओर ले गया। उसकी बहादुरी ने कई लोगों की जान बचा ली। जब आग बुझ गई, तो गांव वाले इकट्ठा हुए और बोले, ये सिर्फ एक कुत्ता नहीं, ये तो भगवान